ओ सारिका, जानती हो, जब तुम मेरे पास थी ना तो सिर्फ तुम ही थी और तुम एक थी। फिर अचानक जब तुम नाराज होकर मुझसे कहीं दूर चली गई वापस न आने के लिए, तो मैं भी निकल पड़ा तुम्हें ढूंढने के लिए। उन्हीं रास्तों पर, उन्हीं चौराहों पर, उन्हीं गलियों में जहां हम अक्सर जाया करते थे। लेकिन जब मैंने तुम्हें महसूस करना चाहा तो तुम मुझे एक में नहीं बल्कि अनेकों में बटी हुई मिली। कभी तुम मुझे किसी की आंखों में मिली, कभी किसी के घुंघराले बालों में, कभी किसी के चलने के अंदाज में मिली, तो कभी किसी के हाथों में, कभी किसी के बात करने के लहजे में मिली, तो कभी किसी को समझाते हुए, कभी किसी की हंसी में मिली, तो कभी किसी की उदासी में, कभी किसी के नाचने में मिली, तो कभी किसी के ठहराव में, कभी किसी की नाराजगी में मिली, तो कभी किसी के आंसुओं में, कभी किसी के शोर में मिली, तो कभी किसी की चुप्पी में, कभी किसी में अपनी मनपसंद चीज खाते हुए मिली, तो कभी किसी के पहनावे में मिली। और कभी किसी की परवाह में मिली। मतलब हर तरफ बटी हुई मिली। लेकिन मैं जानता हूं, अगर मैं ये सब बटा हुआ समेट भी लूं तो तुम्हारा वो दिल, तुम्हारा स्पर्श, तुम्हारा वो एहसास मुझे कहीं नहीं मिलेगा। क्योंकि तुम सिर्फ एक ही थी, एक ही हो और एक ही रहोगी। मेरी जिंदगी, मेरी पत्नी, मेरी दोस्त, मेरे जिस्म का आधा हिस्सा, मेरी आत्मा, सिर्फ तुम ही रहोगी सारिका। यकीन नहीं करोगी, लेकिन बहुत मिस करता हूं तुम्हें। हर जगह ढूंढने की कोशिश करता हूं, लेकिन हर तरफ से नाकाम। बहुत कुछ समझाना चाहता हूं तुम्हें, बहुत कुछ कहना चाहता हूं, लेकिन मुझे पता नहीं कि तुम्हारी ये तस्वीर सुन रही है या नहीं। बाकी मैं जानता हूं कि अब मैं बेबस हूं। शायद तुम मुझे सुन सकती हो, समझ सकती हो, लेकिन ना मैं तुम्हें देख सकता हूं, ना सुन सकता हूं, ना समझ सकता हूं। लेकिन तुम जहां भी हो, खुश रहना। जब तक मेरी सांसें हैं, मेरी दुआओं में हमेशा तुम्हारा नाम रहेगा सारिका। थैंक यू वेरी वेरी मच अपनी जिंदगी के 12 साल देने के लिए, अपनी जिंदगी के सबसे खूबसूरत बेहतरीन 12 साल देने के लिए, और उन 12 सालों में मुझे 112 साल का प्यार देने के लिए, परवाह देने के लिए। थैंक यू वेरी मच। और उम्मीद करता हूं, और मां के आगे प्रार्थना भी करता हूं, कभी कहीं किसी जन्म में हम दोबारा मिले, लेकिन वो सफर अधूरा ना रहे। और अगर अधूरा रहे तो हम दोनों का रहे, हमें से किसी एक का नहीं। खुश रहना।